दोस्तों ये जो आप देख पा रहे हैं बजाज पल्सर बाइक की क्रैंकशाफ्ट है। क्रैंकशाफ्ट की रोड कटे होने के कारण क्रैंक टन का साउंड करने लगती है। इस कंडीशन में क्रैंकशाफ्ट की रोड को हमें चेंज कराना होता है और इसके दोनों साइड के बैरिंगों को हमें चेंज कराना होता है। इसके बाद क्रैंकशाफ्ट की टन का जो साउंड है वो सोल्व होगा। इसके बाद क्रैंक को हमें चैम्बर के अंदर की साइड यहाँ पर एडजस्ट करना होता है। चैम्बर के अंदर की साइड एडजस्ट करने के लिए ये वाला हिस्सा हमें नीचे की साइड एडजस्ट करना होगा और इसके बाद आगे की फिटिंग हम आपको बताते हैं। ये देखिए यहाँ पर क्रैंकशाफ्ट की हमें फिटिंग करनी होती है। देखिए दोस्तों, क्रैंकशाफ्ट की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। इसके बाद हल्का ऑयल क्रैंक के बैरिंगों में हमें डालना होगा। ये देखिए क्रैंक इसकी काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है और जो क्रैंकशाफ्ट की फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। इसके बाद हल्का ऑयल इसके बैरिंगों में हमें डालना होता है। ये देखिए दोस्तों, ऑयल काफ़ी अच्छी तरीके से डल चुका है। इसके बाद चैम्बर के ऊपर की साइड एक पैकिंग को हमें एडजस्ट करना होगा और इसके बाद इसके दूसरी साइड के चैम्बर को हमें एडजस्ट करना होता है। ये इसके ऊपर की साइड का चैम्बर दिया गया है। चैम्बर को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर पहले हल्के एनाबॉन्ड का हमें यूज करना होगा और ये इसकी मेट्रो की पैकिंग किट दी गई है। पैकिंग किट के अंदर की साइड एक पैकिंग दिया गया है। पैकिंग को हमें चेंज करना होगा, तो चलिए पैकिंग को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए ये इसके चैम्बर का पैकिंग दिया गया है। पैकिंग को एडजस्ट करने के लिए हल्का एनाबॉन्ड चैम्बर पर हमें लगाना होगा ताकि ऑयल लीकेजिंग की प्रॉब्लम न रहे। इसके बाद पैकिंग को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से एनाबॉन्ड को हमें लगाना होता है और इसके बाद इसके चैम्बर को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, एनाबॉन्ड काफ़ी अच्छी तरीके से लग चुकी है। इसके बाद इसके ऊपर की साइड इसके पैकिंग को हमें एडजस्ट करना होगा। ये इसके ऊपर की साइड का पैकिंग दिया गया है। पैकिंग को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होता है और इसके बाद पैकिंग के ऊपर की साइड हल्के एनाबॉन्ड का हमें यूज करना होगा और यहाँ से इस पैकिंग को हमें कट करना होता है। ये देखिए पैकिंग की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। इसके बाद पैकिंग के ऊपर की साइड हमें हल्के एनाबॉन्ड का यूज करना होगा ताकि ऑयल लीकेजिंग की प्रॉब्लम न रहे। इसके बाद आगे की फिटिंग हम आपको बताते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से एनाबॉन्ड को हमें लगाना होगा और इसके बाद इसके चैम्बर को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, एनाबॉन्ड काफ़ी अच्छी तरीके से लग चुकी है। इसके बाद इसके चैम्बर को हमें इसके ऊपर की साइड एडजस्ट करना होगा, तो चलिए चैम्बर को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। देखिए चैम्बर को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होता है। ये देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से चैम्बर को हमें एडजस्ट करना होगा और इसके बाद इसके सभी बोल्टों को हमें लगाना होता है। तो चलिए चैम्बर को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, चैम्बर की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। इसके बाद एक बोल्ट को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होता है। 10 नंबर की टी हैंडल की सहायता से बोल्ट की हमें फिटिंग करनी होगी और इसके बाद दूसरी साइड से चैम्बर के बोल्टों को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए ये इसके दूसरी साइड का हिस्सा दिया गया है। यहाँ पर इसके 12 नंबर के बोल्ट को हमें एडजस्ट करना होगा और इसके बाद इसके अन्य बोल्टों को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये इसके अन्य बोल्ट दिए गए हैं। सभी बोल्टों को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होगा और 8 नंबर की टी हैंडल की सहायता से बोल्टों के हमें ये देखिए सभी बोल्टों की फिटिंग यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद 8 नंबर की टी हैंडल की सहायता से इसके सभी बोल्टों को हमें काफ़ी अच्छी तरीके से एडजस्ट करना होगा।
दोस्तों जो बजाज पल्सर 150 सीसी बाइक की क्रैंकशाफ्ट की फिटिंग का वीडियो था वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया करके हमारे चैनल को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ ही बेल आइकन की घंटी वाला बटन जरूर दबाएं, जिससे आपको हमारे आने वाली सभी वीडियो की अपडेट मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।